बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उस्मान खिच्ची। पिछले कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो लगाई अपने एक घर में छोटा सा सेटअप जो बनाया था देसी मुर्गियां रखने का, और उसमें मैंने 7 मुर्गियां रखी और एक मैंने मुर्गा रखा। और वो वीडियो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा जो वायरल हो रही है और बड़ी आप लोगों ने पसंद की है। उसमें बहुत सारे सवालात थे और मैंने ये ज़रूरी समझा, क्योंकि आजकल जो बड़ा मौसम है और वैसे स्पेशली जो ये मौसम तो था आज से महीना डेढ़ 2 महीने पहले का, उस वक्त ये काम करना चाहिए था। लेकिन अगर जो आज भी करना चाहें, क्योंकि अभी भी जो मौसम बड़ा पीक के ऊपर है और अभी आप कहीं से भी देसी मुर्गियां जो है वो बड़ी खरीद सकते हैं और उनको रख सकते हैं। अभी भी मार्केट में जो अंडा है देसी, उसका रेट जो 35 रुपये 40 रुपये है। और जिस तरह की सर्दी जो लेयर वो आ रही है, और आजकल भी आप देख रहे हैं स्मोक का कैसा इशू है, बच्चे बीमार हो रहे हैं, बड़े मसाइल हैं। अंडे की बहुत ज़्यादा मांग है, फार्मी अंडा जो है उससे ज़्यादा जो मांग होती है देसी अंडे की होती है। तो इसलिए मैंने समझा कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो आज वीडियो हम बनाते हैं वो देसी मुर्गियों की है। आज इसी मकसद के लिए ये, चूंकि हमारा जो सेटअप था छोटा सा था और दोस्तों ने बहुत सारे सवालात किए कि अगर हम इसको बड़ा करना चाहें तो वो कैसे करते हैं। अपने गांव के अंदर ही मैं एक डेरे के ऊपर गया, जो एक जमीनों में एक बंदा जो था उसने पहले मुर्गियां रखी हुई थी। लास्ट ईयर उनके पास काफी सारी मुर्गियां थी। मैंने समझा कि वहां पे मुर्गियां अभी भी अवेलेबल होंगी और उनके पास थी भी सही। तो मैंने कहा यार वहां से उनसे पूछ के आते हैं और उनका इंटरव्यू करके आते हैं कि कैसी मुर्गियां और कैसा काम है। अगर उन्होंने मुझे बताया वहां पे जो भाई थे कि जी हमारा जो बड़ा भाई था वो, उसने मुर्गियां लास्ट ईयर रखी थी और वो अभी सऊदीया में चला गया। इस वजह से हमने उतनी तो नहीं हम रख सके और मैंने उसकी ये वीडियो बनाई है जो आप देख रहे हैं। ये सेटअप बना हुआ है। ये जैसे मैंने बताया था कि इसमें ये देख लें कि ईंटें आप लगा के और इसमें जाली की जगह रख के मोटी जाली लगाएं और ऊपर जो है बांस उन्होंने रखे हुए काने रख के और ऊपर लिपाई करके एक ये जो सेटअप बनाया। मैंने उनसे पूछा कि जी कितनी मुर्गियां इसमें उसने रखी थी। उन्होंने कहा जी ये लास्ट ईयर हमारे पास 50 मुर्गियां थी। एक यहाँ पे मैं बात लाजमी करना चाहूंगा, बहुत सारे दोस्त ये सवाल करते हैं कि जी इसमें मुर्गे कितने होने चाहिए और मुर्गियां कितनी होनी चाहिए, कितनी मुर्गियों के साथ मुर्गे लाजमी होते हैं। तो एक बात मैं क्लियर कर दूं कि कोई ज़रूरी नहीं है कि आप मुर्गियों के साथ मुर्गे रखें। इसमें ये होता है कि 2 किस्म के अंडे होते हैं, एक फर्टाइल अंडे होते हैं और एक होते हैं नॉन फर्टाइल अंडे। जो फर्टाइल अंडे होते हैं उनमें से बच्चे निकल सकते हैं, जो अनफर्टाइल होते हैं उनमें से बच्चे नहीं निकलते। मगर अंडे जो है वो बगैर मुर्गों के भी देती हैं मुर्गियां। अगर आप उनको अच्छी फीड देंगे तो वो अंडे देती रहेंगी और उसमें आपको मुर्गे रखने की जरूरत कोई नहीं है। तो मुझे उनसे यही बताया कि जी हमने वो जो रखी थी 50 मुर्गियां थी हमारे पास, और उन्होंने तो अंडे मुर्गे भी रखे हुए थे। क्योंकि उनकी एक और बात है कि वो कह रहे थे कि भाई हम ये समझे हैं कि अगर आपने देसी मुर्गियां रखनी है तो आप कोशिश करें कि अपने ही बच्चे निकलवाएं। उसमें आप एक तो उनकी वैक्सीनेशन कर लेते हैं, उनकी मोर्टेलिटी जो है उसके बड़े कम चांसेस होते हैं, मुर्गियां मरती बहुत कम है। इसलिए हमारी कोशिश ये होती है कि हमारे अपने ही बच्चे निकलें गर्मियों में और वही तैयार हों और वही सर्दियों में आके अंडे दे दें। अभी मैंने उससे पूछा कि अभी कितनी मुर्गियां, उन्होंने कहा जी अभी हमारे पास 12 मुर्गियां हैं और वो हमने रखी हुई। अभी इनके भी अंडे जो है वो हम सेल कर लेते हैं, जो हमारे घर में जाते हैं तो वो सेल हो जाते हैं। मुर्गियों, देसी मुर्गियों के अंडे सर्दियों में बेचना कोई मुश्किल ही कोई नहीं, लोग आपके घर से मिनटों के साथ आके ले जाते हैं। अभी मैंने उससे पूछा कि जी 50 मुर्गियों का कैसा सेटअप था, तो उसने मुझे बताया जी 50 मुर्गियों में से तकरीबन जो है, जैसे हम पहले भी बात कर चुके हैं, 80 से 90% जो मुर्गियां वो अंडे देती हैं और बाकी जो है वो चूंकि नहीं देती, तो 80-90 जो है वो दूसरों का भी बर्डन उठाती हैं और एक्सपेंसेस जो है वो कवर अप करती हैं। भाई बता रहे थे कि जी इसमें 50% प्रॉफिट होता है और 50% आपका खर्चे पे चले जाता है। इस तरह से सूरत हाल ये है कि अगर एक मुर्गी जो है, एक सेटअप जो है 50 मुर्गियों का, उसकी आमदन अगर अंडों की 1000 रुपया है तो 500 रुपया उसका खर्चे पे चला जाता है, वैक्सीनेशन पे, उसकी फीड के ऊपर, और बाकी जो 500 रुपया वो आपको मुर्गी बचा के देती है रोज का। ये एक वैसे एक अंदाजन बता रहा हूँ। अब इसकी आ जाती है वैक्सीनेशन का इशू। अब वैक्सीनेशन में ये है कि आप लोगों ने एक तो इसकी बीमारी से बचाव के लिए जो वैक्सीन करनी है वो नॉर्मली सबको पता ही है कि एक आम जो एक वेटरनरी स्टोर है वहां से अवेलेबल हो जाती है। एक होती है जो मुर्गी के अंडे दिलवाने के लिए, स्पेशली जब सर्दियां आती हैं, बहुत ज्यादा सर्दी होती है, उस वक्त बहुत सारी मुर्गियां जो अंडे देना कम हो जाती हैं। उसकी वजह एक तो ये होती है कि जो फार्म हम बनाते हैं वो एक सेटअप हम उसको कॉस्ट इफेक्टिव करने के लिए उसके वो जाली ज़्यादा लगा देते हैं। अब उसके लिए जब जाली ज़्यादा लगती है, सर्दी ज़्यादा पड़ती है, तो मुर्गियां अंडे देना बंद कर देती हैं। उस वजह से फिर हमें लॉस होता है। ज़ाहिर बात है, फीड जब हम उसको खिला रहे हैं और अंडे ना दें तो उसके एक्सपेंसेस तो वो कवर अप नहीं हो रहे। अब वो क्या होता है, उस वक्त आपने ये करना है कि एक तो उसमें मोटी तिरपाल उसके ऊपर डालें अच्छी तरह से, और दूसरा दूसरा जो आपने करना है
बहुत सारे लोग ऐसे भी करते हैं कि स्पेशली मछली वाले कैप्सूल होते हैं एक, वो खिलाएं इनको, विटामिन्स दें। और स्पेशली मुझे एक बंदा जो बता रहा था देसी टोटके के तौर पे, वो कह रहा था कि जी हम जो बड़ा जानवर का गोश्त होता है, वो मैं तो ये कसाबों के पास जो उसके वो बचा हुआ होता है ना, या ओजड़ी की जिसको कहते हैं, इस तरह के, वो भी मैं बॉईल करके उबाल के, हम तो सर्दियों में वो दे देते हैं, थोड़ी थोड़ी वो डालते हैं ना, तो उससे अंडे बड़े ज़बरदस्त देती हैं। और उसमें बड़ी ज़्यादा मुर्गियाँ वो सेहतमंद भी होती हैं। और सर्दियाँ जब शदीद सर्दी होती है उसमें भी बड़े ज़्यादा अंडे वो देती हैं। फीड आप स्पेशली जो लेयर की फीड है वो अगर डालते हैं तो उससे अंडे बहुत ज़्यादा देती हैं, और उसमें आपका जो है रेशो अंडों की वो 90% तक बनी रहती है, 90 से 95% तक रहती है। अब जनाब ये तो हो गया कि वो आपके एक्सपेंसेस जो है वो बनाते रहते हैं, कवर अप होते रहते हैं। अब जो है कि जब आपका सीजन गुजरता है, सीजन के बाद आपने क्या करनी है, आपने वही मुर्गियां जो वो सेल आउट कर देनी है। तो वो आप बेचते हैं तो उस वक्त वो केजी के हिसाब से आपकी बिक भी जाती हैं, और वो ज़ाहिर बात है खाने वाले ले लेते हैं, उसमें मुर्गे भी बिक जाते हैं, मुर्गियां भी बिक जाती हैं। फिर आपने जनाब गर्मियों में दोबारा आपने क्या करना, वही जो अंडे आप, ज़ाहिर बात है कि ये तो नहीं है कि आप फरवरी में उसको बेच देंगे, आप मार्च के अंडे जो है वो कुछ मुर्गियां असील रखें, जिसमें 2-4 असील हों, तो उनके नीचे जनाब 20-20 30-30 अंडे उसके नीचे रखें। और मार्च अप्रैल मई में जनाब वो उनके नए बच्चे निकलवाएं। वो 2-3 महीने जब आप उनको रखेंगे तो वो अगली सर्दियों के सीजन में जनाब वो फिर अंडे देने लग जाएंगे। घर की ब्रीड होगी तो एक तो आपका वो साइकिल चलता रहेगा, दूसरा आपको वो इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि जाहिर बात है आजकल का जो अभी मौसम है इसमें तकरीबन एक मुर्गी आपको 1000 से 1500 रुपए की अच्छी जो मुर्गी है वो मिलेगी। अब जाहिर बात है अगर आपके अपने होंगे तो वो इन्वेस्टमेंट आपकी नहीं होगी, और आपकी अपना साइकिल चलता रहेगा, पुरानी आप बेचते रहेंगे और नए जो है आपके बच्चे वो तैयार हो जाएंगे, और इस तरह से आपके अंडे जो है वो आप बिकते रहेंगे। ये वो काम है, ये छोटा सा काम है, हम लोग इस पे ज़्यादा इसलिए फोकस कर रहे हैं, इसकी एक तो इन्वेस्टमेंट कोई नहीं है, दूसरा लोग आगे खुद अंडे घर से ले जाते हैं, और तीसरा इसमें कोई ऐसा रिस्क का फैक्टर कोई नहीं है, वो खतरे की बात नहीं है। आपने अगर खुद केयर करते हैं, उनको अच्छी फीड देते रहते हैं, उनकी केयर करते हैं, तो ये बहुत ज़बरदस्त काम है और हर किसी को करना चाहिए। अगर कोई शहर में रहता है तो उसको भी अपनी छत के ऊपर ये एक सेटअप बना के और उसको भी करना चाहिए। आज की वीडियो में मैंने स्पेशली जो इसके ऊपर फोकस करना था, मैंने इसको प्रायोरिटी दी है कि ये आज लाजमी बनाते हैं, क्योंकि बड़ी ज़्यादा ये मौसम अच्छा है। और जो जो दोस्त वो सोच रहे हैं, वो ये स्पेशली जो सिर्फ गोल्डन मिश्री जो मुर्गी है ना वही रखें, और किसी नस्ल के ऊपर ना जाएं। बहुत सारे लोग अपने जो चीज़ें बेचने के लिए वो कहते हैं जी ये ले लें, ये ले लें, जनाब ऑस्ट्रेलोप ले लें। हमेशा वही चीज़ खरीदें जिसकी कंजम्पशन होती है, जिसकी कंजम्पशन नहीं होती वो चीज़ ना खरीदें और उसका काम बिल्कुल भी ना करें। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आएगी हमारी वीडियो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।